हेलो फ्रेंड्स मु रंजीत ए वीडियो रे आमे मॉडर्न हिस्ट्री रो किछि इंपोर्टेंट नेशनल लीडर्स को रिलेटेड किछि डाटा रिवीजन करिवा। वीडियोटी मोस्ट इंपोर्टेंट रहिबो तो चलंतु मो सह थरे प्रथम रो शेष जाय रही क्विक रिवीजन करि नियंतु। भगत सिंह 1907 रे जन्म 1931 रे तांकर मृत्यु होइतिला, तांको फांसी दे दिया जाइतिला। ही स्टार्टेड पंजाब नौजवान भारत सभा इन 1926। की पॉइंट गुडी को केवल मने रखिबे 1926 रे पंजाब नौजवान भारत सभा से स्टार्ट करिथिले। भगत सिंह एंड सुखदेव organized the Lahore Students Union for open legal work among the students। तो भगत सिंह और सुखदेव ऑर्गेनाइज करथिले लाहौर स्टूडेंट्स यूनियन, ये मध्ये इंपोर्टेंट रहिबो। देन इन 1928 ही केम इन कांटेक्ट विथ रिवोल्यूशनरीज लाइक चंद्रशेखर आजाद, विजय कुमार सिन्हा, शिव वर्मा, जयदेव कपूर एंड भगवती चरण बोरा टू कंसोलिडेट कीर्ति किशन पार्टी। तो कीर्ति किशन पार्टी इंपोर्टेंट रहिबो, को माने तांको सहित मिसिकी ए पार्टी रो गठन करथिले इंपोर्टेंट रहिबो। ता सहित हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन, एटा को नेकी बार बार एग्जाम रे क्वेश्चन आसे। HSRA एई संगठन को किए तैयारी करथिले किंबा गठन करथिले, तो एटा इंपोर्टेंट रहिबो। ईयर मध्ये इंपोर्टेंट रहिबो। ही वाज इन्वॉल्व इन लाहौर कॉन्स्पिरेसी, आकु नेकी भी क्वेश्चन आसे जे लाहौर कॉन्स्पिरेसी रे किए इन्वॉल्व थिले। तापरे बॉम्ब द सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली, एटा तो समस्त जानि छथि। देन ही वाज एग्जीक्यूटेड ऑन 23 मार्च 1931। क्लियर, तांगर डेथ केबे हितिला सेटा मध्ये इंपोर्टेंट रहिबो। ठीक अछि। नेक्स्ट आनी बेसंत 1847 रु 1993 पर्यंत तांकर टेन्योर थिला। टेन्योर इन द सेंस तांकर लाइफ स्पैन थिला। सी फाउंडेड द थियोसॉफिकल सोसाइटी इन इंडिया एंड स्टार्टेड द होम रूल लीग। मोस्ट इंपोर्टेंट होची थियोसॉफिकल सोसाइटी रो किए फाउंडर थिले इंडिया रे। ठीक अछि। तापरे होम रूल लीग रो मध्ये से स्थापक थिले। तापरे सी इस्टैब्लिश सेंट्रल हिंदू स्कूल एंड कॉलेज एट बनारस, जोटा कि तापर पर नाटा कोन बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी। मोस्ट इंपोर्टेंट होबे ये। तापरे सी वाज इलेक्टेड एज द प्रेसिडेंट ऑफ द कोलकाता सेशन ऑफ INC 1917। एटा मध्ये इंपोर्टेंट रहबो। देखंतु जते भी इंपोर्टेंट कांग्रेस सेशंस रहिला ताकू रिलेटेड गोटे वीडियो करिछि, एवं से वीडियो रो लिंक ए वीडियो रो डिस्क्रिप्शन बॉक्स रे अवेलेबल अछि। The Home Rule of India League was founded by Annie Besant, most important, in 1916। ठीक अछि, ईयर मने रखिबे। एंड मॉडल ऑन द आयरिश होम रूल लीग, काहा उपरे बेस थिला? आयरिश होम रूल लीग उपरे बेस थिला। सी एडिटेड फेमस न्यूज़पेपर न्यू इंडिया एंड कॉमनवेल्थ। तो न्यूज़पेपर जे भी जहाँ एडिट करछंती ता किछि डाटा ताहा मध्ये नै कि आसीछि, जोडा कि इंपोर्टेंट रहिबो। नेक्स्ट बाल गंगाधर तिलक 1857 रु 1920। ही वाज गिवन द टाइटल ऑफ लोकमान्य, याकु नेकी क्वेश्चन आसे लोकमान्य टाइटल काहाकु दिया जाइतिला। देन ही जॉइंड INC इन 1981, आकु नेकी मध्ये क्वेश्चन आसे जे 1891 रे बाल गंगाधर तिलक केबे INC जॉइन करिथिले। एंड मूव्ड एन आर्म्स एक्ट रिजोल्यूशन। ठीक अछि। ही स्टार्टेड द गणपति पूजा एंड शिवाजी फेस्टिवल इन 1893 एंड 1896 रेस्पेक्टिवली। मोस्ट इंपोर्टेंट रहिबो। ही वाज कॉल्ड लाला लजपत राय वाज कॉल्ड लाल, बिपिन चंद्र पाल वाज कॉल्ड पाल, समस्त जानिछु। ही कॉन्स्टिट्यूटेड द ट्रायो ऑफ लाल बाल पाल एन एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप। तो क्वेश्चन आसे एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप रे ऑप्शन दे दिथबो चारटा, एमान को भितरु किए एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप रे थिले। ठीक अछि। ही फाउंडेड द होम रूल लीग इन 1916 एंड हेल्प्ड इन अशरिंग द लखनऊ पैक्ट एंड रिफॉर्म्स एक्ट एट द अमृतसर कांग्रेस इन 1919। तो मोस्ट इंपोर्टेंट होची अशरिंग कोडा करथिले लखनऊ पैक्ट को एंड रिफॉर्म्स एक्ट, ए दिटा को जगह रे अमृतसर कांग्रेस इन 1919 रे। ठीक अछि। ही यूज्ड स्वराज वर्ड फर्स्ट टाइम इन पॉलिटिकल सेंस एंड एक्सेप्टेड हिंदी एज द नेशनल लैंग्वेज ऑफ इंडिया। देखंतु ए लाइनटा सबटु इंपोर्टेंट रहइबो। ही यूज्ड स्वराज वर्ड फर्स्ट टाइम, क्वेश्चन आसे। ठीक अछि। ही गेव द स्लोगन स्वराज इज माय बर्थ राइट एंड आई शैल हैव इट। एटा मध्ये मोस्ट इंपोर्टेंट रहइबो। एई स्टेटमेंटटा दे दिया जाइथिबो किए कहिथिले बोली क्वेश्चन आसीबो। ठीक अछि। तापरे वैलेंटाइन सिरोल described him as the father of Indian unrest। तो एई जगह रे इंपोर्टेंट होची आंकना, ता सहित काहाकु कुहा जाउतला फादर ऑफ इंडियन अनरेस्ट, तापरे कोन कुहा जाउतला फादर ऑफ इंडियन अनरेस्ट, आकु नेकी भी क्वेश्चन आसीबो। ठीक अछि। ही रोड द बुक्स एंड न्यूज़पेपर जर्नल्स, कोन सब ताकु पढिबा। द आर्कटिक होम इन द वेदास, गोटे इंपोर्टेंट। गीता रहस्य। ठीक अछि। केसरी, जोटा कि मराठी लैंग्वेज लिखा हैतला। देखंतु ए जगह टिके इंपोर्टेंट रहइबो।
केसरी जोटा सेटा मराठी लैंग्वेज रे थिला बट मराठा जोटा सेटा इंग्लिश लैंग्वेज रे थिला बेले बेले क्वेश्चन आसे द मराठा एटा को लैंग्वेज रे थिला तो मराठा देखि कि बहुत जन मराठी लिखि देबे बट एक्चुअली सेटा इंग्लिश लैंग्वेज रे थिला किंतु केसरी जोटा सेटा मराठी लैंग्वेज रे थिला क्लियर ए जारे कंफ्यूजन हुए बहुत चक्रवर्ती राजगोपालाचारी 1879 रो 1972 he was a politician with lawyer from Tamil Nadu he started CDM in Tamil Nadu and was arrested for leading a salt march from Trichinopoly to Vedaranyam on the Tanjore coast ठीक अछि he served as the governor of Bengal August November भितर 1947 ठीक अछि तो एटा इंपोर्टेंट रहइबो गवर्नर थिले बेंगल रो किए चक्रवर्ती राजगोपालाचारी तापरे वाज द फर्स्ट एंड लास्ट इंडियन गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया 1948 रु 1950 तो जानि परथबे केते इंपोर्टेंट रहउची ही बिकेम द मिनिस्टर ऑफ होम अफेयर्स इन द कंट्रीज फर्स्ट कैबिनेट ये मध्ये इंपोर्टेंट पॉइंट ही फाउंडेड द स्वतंत्र पार्टी इन 1959 क्वेश्चन आसीबो स्वतंत्र पार्टी रो गठन किए करथिले तो मने रखिबे चक्रवर्ती राजगोपालाचारी हिज रैशनल आइडियाज आर रिफ्लेक्टेड इन द कलेक्शन सत्यमेव जयते ठीक अछि ही वाज अवार्डेड द भारत रत्न इन 1954 दिस इज आल्सो इंपोर्टेंट क्लियर नेक्स्ट सुभाष चंद्र बोस आंको विषय सब गोटे बुक भी लिखी माने अच्छी कहया बोले बट जोटा इंपोर्टेंट रहउची बेसिक किछिटा जानिबा जिंस ताकू नेकी मु केवल आसीची सुभाष चंद्र बोस 1897 रो 1945 ही पास द इंडियन सिविल सर्विसेज एग्जाम इन 1920 इन इंग्लैंड ठीक अछि but left it on Gandhiji's call for NCM कौन नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट ठीक अछि he founded the independence for India League with Jawaharlal Nehru ये मध्य करेक्ट मने रखिबे he was elected as the president of INC at its हरिपुरा सेशन मोस्ट इंपोर्टेंट ठीक अछि हरिपुरा सेशन पई से इलेक्ट हेतिले प्रेसिडेंट हबा पई जोडा कि 1938 रे एंड त्रिपुरा सेशन 1939 रे बट रिजाइन फ्रॉम त्रिपुरी जोटा लिखाई जेटा त्रिपुरा ड्यू टू डिफरेंस विथ गांधीजी माने तांको से टिके एपोर्ट सपोर्ट हे गला तो सेति पई से एतरु रिजाइन दे दिथिले ठीक अछि ही फाउंडेड द फॉरवर्ड ब्लॉक मोस्ट इंपोर्टेंट बार एग्जाम रे आसे केबे 1939 रे ही एस्केप टू बर्लिन इन 1941 ठीक अछि एटा मध्ये मने रखिया जिंस एंड मेट हिटलर ठीक अछि ही टुक द चार्ज ऑफ इंडियन आर्मी आजाद हिंद फौज इन 1943 ईयर गुडी को मोस्ट इंपोर्टेंट रहइबो इन सिंगापुर एंड सेट ऑफ इंडियन प्रोविजनल गवर्नमेंट देयर ठीक अछि ही एड्रेस महात्मा गांधी एज द फादर ऑफ नेशन ठीक अछि आकुनी की भी क्वेश्चन आसे जे फादर ऑफ नेशन महात्मा गांधी को किए कहिथिले इन ए ब्रॉडकास्ट ऑन रेडियो ही सपोजली स्पेलिंग अछि भूल सपोजली died in a plane crash in 1945 clear he gave the famous slogan दिल्ली चलो and जय हिंद मोस्ट इंपोर्टेंट रहबो जय हिंद और दिल्ली चलो स्लोगन किए दिथिले सुभाष चंद्र बोस द इंडिया स्ट्रगल वाज हिज ऑटोबायोग्राफी तो क्वेश्चन आसीबो इंडिया स्ट्रगल कहारो बायोग्राफी किबा कहि परिबे सुभाष चंद्र बोस करो ऑटोबायोग्राफी रो नेम कोन इंपोर्टेंट रहबो द इंडिया स्ट्रगल नेक्स्ट बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय 1833 to 1894 he was a great scholar he is known for the composition of the hymn Vande Mataram most important रहिबो ये then his novel was Durgesh Nandini published in 1864 and he also published the journal Banga Darshan कोन तांको जर्नल ना थिला बंग दर्शन आउ तांकर नोवेल ना थिला दुर्गेश नंदिनी ठीक अछि तापरे तांकर बुक कोन कोन थिला आनंद मठ कोन थिला आनंद मठ आउ कोन थिला देवी चौधरीनी ठीक अछि देवी चौधरीनी आउ ए देवी चौधरी को नेकी क्वेश्चन ऑलरेडी आसी साची बुक रो ना नेकी किए लिखिथिले बोली ठीक अछि नेक्स्ट बिपिन चंद्रपाल 1858 रु 1932 पर्यंत he was awarded with the title mightiest prophet of nationalism by Aurobindo Ghosh most important रहिबो ए अवार्ड कहा द्वारा दिया जायतिला इंपोर्टेंट रहिबो कोन टाइटल दिया जायतिला इंपोर्टेंट रहिबो he supported age of consent bill 1891 स्वदेशी मूवमेंट and fought for the cause of Assam tea gardeners तो ए जारे मोस्ट इंपोर्टेंट सेंटेंस होची एटा टी गार्डनर मानक पई आसाम रे से स्वदेशी मूवमेंट जोटा कि ता पई से लड़ी थिले मध्य ठीक अछि सेतरे पार्टिसिपेट करी कि लड़ी थिले तापरे
को बिल को बिल रिलेटेड जेंदी कंसेंट बिल अच्छी 1891 रे से ताको सपोर्ट मध्य करथिले सेटा मध्य आपण मन रखिबे। ही स्टार्टेड न्यूज़पेपर बहुत गुडे न्यूज़पेपर डेली न्यूज़पेपर वीकली न्यूज़पेपर अच्छी जोटा कि मन रखिया पड़िबो। परिदर्शक वीकली, पब्लिक ओपिनियन एंड ट्रिब्यून एडिटर, तापरे स्वराज जोटा कि इंग्लिश वीकली इन लंडन इंग्लिश माने वीकली न्यूज़पेपर थिला इंग्लिश रे लंडन रे चलथला। हिंदू रिव्यू जोटा कि इंग्लिश मंथली थिला। तापरे इंडिपेंडेंट जोटा कि डेली थिला। तापरे डेमोक्रेट जोटा वीकली थिला। तापरे रोड बुक न्यू इंडिया, ठीक अछि गोटे थिला न्यू इंडिया, एटा बुक रो ना ए जारे रोड माने से लिखि चंदी बही न्यू इंडिया, क्लियर। नेक्स्ट दादा भाई नारोजी 1825 टू 1917 पर्यंत मोस्ट इंपोर्टेंट रहिबे। ही वाज द फर्स्ट इंडियन टू डिमांड स्वराज इन द कोलकाता सेशन ऑफ INC 1906, ठीक अछि इंपोर्टेंट। He was the first Indian to demand Swaraj. First Indian to demand Swaraj. ठीक अछि. He was known as the Indian Gladstone. Question आसीबो Gladstone का कुआ जे तांको नाला दादा भाई नारोजी आ तांको कोन कुआ जे ग्रैंड ओल्ड मैन ऑफ इंडिया बार बार क्वेश्चन आसी सरछि. He was the first Indian to be selected to the House of Commons on Liberal Party ticket. तो हाउस ऑफ कॉमन रे फर्स्ट टाइम इंडियन के सिलेक्ट हेतिले आकु नेकी मध्य क्वेश्चन आसे. He highlighted the draining of wealth from India by the British and its effect in his book Poverty and in British Rule in India 1901 and Rust Guptur, ठीक अछि. सबुठ इंपोर्टेंट रहिबो ड्रेनिंग ऑफ वेल्थ फ्रॉम इंडिया एटा किए कहितले से होजंती दादा भाई नारोजी. ऑलरेडी क्वेश्चन आसीची. नेक्स्ट डॉक्टर भीमराव अंबेडकर 1891 to 1956 मोस्ट इंपोर्टेंट. He was the greatest leader of the depressed class and an eminent jurist. से जने jurist थिले. He set up a network of college in the name of People's Education Society. Most important रहिबो People's Education Society. Then he founded the Depressed Class Institute 1924 रे जोटा कि समाज सामत संघ जोटा कि 1927 रे, ठीक अछि. इंस्टीट्यूट रो नाम मन रहिला समाज सामत संघ. He participated in all the three round table conference and signed the Pune Pact with Gandhiji 1932. आकु नेकी क्वेश्चन आसे पुना पैक्ट काका मध्य रहितिला केबे हेतिला, ठीक अछि. आउ तीनटा जाग राउंड टेबल बैठक रे किए पार्टिसिपेट करथिला आकु नेकी भी क्वेश्चन आसे. नेक्स्ट डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद 1884 टू 1963 पर्यंत. He founded the National College at Patna. He was the minister in charge of food and agriculture in the interim government 1946. He was the president of Constituent Assembly. फर्स्ट कथा जरा इंपोर्टेंट रहिबो. ही फाउंडेड द नेशनल कॉलेज एट पटना. नेशनल कॉलेज पटना रे खुलथिले. ही वाज द मिनिस्टर इन चार्ज ऑफ फूड एंड एग्रीकल्चर इन द इंटरिम गवर्नमेंट 1946. ही वाज द प्रेसिडेंट ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली. ही बिकेम द फर्स्ट प्रेसिडेंट ऑफ द इंडियन रिपब्लिक. ये मध्ये इंपोर्टेंट. ही वाज ऑनर्ड विथ भारत रत्न इन 1962. ही एडिटेड द न्यूज़पेपर मोस्ट इंपोर्टेंट हिंदी वीकली जोटा कि देश, ठीक अछि. नेक्स्ट गोपाल कृष्ण गोखले, ठीक अच्छे. 1886 रु 1915 पर्यंत तांकर समय थिला. गांधीजी रिगार्डेड हिम एज हिज पॉलिटिकल गुरु. बहुत थर क्वेश्चन आसी. ही वाज द प्रेसिडेंट ऑफ द बनारस सेशन ऑफ INC 1905. मोस्ट इंपोर्टेंट केबे प्रेसिडेंट हेतिले को सेशन रे. सपोर्टेड द स्वदेशी मूवमेंट को सपोर्ट करथिले. ही वाज द फाउंडर ऑफ द सर्वेंट्स ऑफ इंडियन सोसाइटी इन 1905 टू ट्रेन पीपल हु वुड वर्क एज नेशनल मिशनरीज, ठीक अच्छे. He gave the statement on the establishment of INC so that no Indian has started the INC. तो आकु नेकी क्वेश्चन आसीबो no Indian has started the INC किए कहितले, ठीक अछि. He edited newspaper सुधारक न्यूज़पेपर नाउ जी सुधारक. नेक्स्ट जवाहरलाल नेहरू 1889 to 1964. He became the General Secretary of INC in 1928 and its President in 1929. Precisely year गुडिको मने रखिया पड़िबो. The Independence Resolution was passed under his presidency at the Lahore session. तो आइटा मध्ये मने रखिबे इंडिपेंडेंस जो रिजोल्यूशन पास हेतिला तांको प्रेसिडेंटशिप रे को सेशन रे लाहौर सेशन रे. He was the first PM of Republic India 1947 रु 1964. ऑल्सो नोन एज आर्किटेक्ट ऑफ मॉडर्न इंडिया. क्वेश्चन आसीबो आर्किटेक्ट ऑफ मॉडर्न इंडिया कहा कुआ जाए. ही ऑथर द डॉक्ट्रिन ऑफ पंचशील एंड बिलीव्ड इन पॉलिसी ऑफ नॉन अलाइनमेंट, ठीक अछि.
बुक्स तांकर कौन अच्छी द डिस्कवरी ऑफ इंडिया, ग्लिम्पसेस ऑफ वर्ल्ड हिस्ट्री, ए बंच ऑफ वर्ल्ड लेटर्स, द यूनिटी ऑफ इंडिया, इंडिपेंडेंस एंड आफ्टर इंडिया एंड द वर्ल्ड। ठीक अच्छे। नेक्स्ट लाला लजपत राय 1865 टू 1928 मोस्ट इंपोर्टाट रही। ही वाज कॉल्ड द लायन ऑफ पंजाब, शेर पंजाब बंधु कह जाए। बीइंग एन आर्य समाजिस्ट ही हेल्प्ड इन एस्टाब्लिशमेंट ऑफ द डीएवी कॉलेज एट लाहौर। ठीक अच्छे, यहाँ इंपोर्टाट रही। ही वाज द प्रेसिडेंट ऑफ स्पेशल सेशन ऑफ कांग्रेस एट कोलकाता 1920। ठीक अच्छे। ही अपोज द विड्रॉल ऑफ एनसीएम इन 1922। एनसीएम नेशनल कोऑपरेशन मूवमेंट जो 1920 स्टार्ट 1922 रे एंड है माने बंद कर दिया गला ता अगेंस्ट से थिले। ठीक अच्छे। ही फाउंडेड स्वराज पार्टी विथ मोतीलाल नेहरू एंड सीआर दास। ठीक अच्छे। मोतीलाल नेहरू और सीआर दास को सहित मिसिक से स्वराज पार्टी निर्माण करते। ही वाज injured during a demonstration against Simon Commission in 1928. He was the editor of the Vande Mataram, most important रहिबो editor थिले वंदे मातरम रो, द पंजाब रो, द पीपल रो। क्लियर। नेक्स्ट रविंद्रनाथ टैगोर 1861 रु 1941 पर्यंत। He was a poet, philosopher, educationalist, internationalist and a patriot. Obviously patriot. His brother was Satyendranath Tagore, the first Indian to become an ICS. Clear, most important. He founded Santiketan near Bolpur on 22nd December 1901 रे। ठीक अच्छे। He wrote Gitanjali, most important आकुने की बार क्वेश्चन आसे, which fetched him the Nobel Prize in 1913। 1913 तांको नोबेल प्राइज मिलता। हिज कंपोजिशन वेर चूजन एज नेशनल एंथेम बाय टू नेशन, गोटे है इंडिया जोटा कि जनगणमन आ गोटे बांग्लादेश जोटा कि आमर सोनार बांग्ला। क्लियर। नेक्स्ट सरोजिनी नायडू 1879 टू 1949 पर्यंत, पॉपुलरली नोन एज द 19 गर्ल ऑफ इंडिया। आपको नहीं कि क्वेश्चन ऐसे 19 गर्ल ऑफ इंडिया क्या कहा जाए। सी बिकेम द फर्स्ट वुमेन टू पार्टिसिपेट इन द इंडिया स्ट्रगल फॉर इंडिपेंडेंस। ठीक अच्छे। आपको नहीं कि भी क्वेश्चन ऐसे फर्स्ट वुमेन टू पार्टिसिपेट इन द इंडिया स्ट्रगल फॉर इंडिपेंडेंस। सी participated in the Dandi March with Gandhiji and presided over the Kanpur session of Congress in 1925। तो यहीटा को लेकिन बार बार क्वेश्चन आसे कानपुर सेशन ऑफ कांग्रेस 1925 रे किए प्रेसिडेंटशिप करिथिला, तो सरोजिनी नायडू। ठीक अच्छे। सी वाज द फर्स्ट वुमेन टू बिकम द गवर्नर ऑफ उत्तर प्रदेश स्टेट, मोस्ट इंपोर्टेंट रहिबो। सी वाज द फर्स्ट वुमेन टू बिकम द गवर्नर ऑफ उत्तर प्रदेश स्टेट। हर फेमस बुक इंक्लूड द गोल्डन थ्रेशोल्ड 1905 रे, द फीदर ऑफ द डॉन, द बर्ड ऑफ टाइम 1912 रे, द ब्रोकन विंग 1917 रे। देखो यहाँ ऑलरेडी एग्जाम आसी, ये आसी, ये आसी, सब इंपोर्टाट रहिबो। ये पार्ट 1 थिला, जेतिकी थिला भावुची आपन पे हेल्पफुल रहिथिबो। तो जो मैंने फर्स्ट टू लास्ट पर्यंत देखिछन्ती सेमानकु मोर धन्यवाद।